In class, today is your civics class, chapter 4, Essentials of Democracy. Let's get started. In the last chapter, you read about what a government is. In this chapter, you will read about key elements of democratic government, which include people's participation, resolution of conflict, and concern for equality and justice. Let us begin by taking an example of a country where different races live. There were conflict in this country and one race completely dominated and demoralized other. Yet the government did little to improve the situation. This country was South Africa. Earlier in South Africa, the policy of apartheid or racial segregation was followed. You have already read about apartheid in a previous chapter. Although today apartheid does not exist, the social, economic and political difference between the fair skin and dark skin South African continue to exist. In this chapter में government के बारे में बताया गया है कि जो key elements है democratic government को लेके, participation को लेके, resolution और conflict को लेके. मुझे एक example दिया गया है जो different races की जाती हैं. Conflict होता है, South Africa की बात बताई गई है कि उनके situation में क्या रहा है, उनके colors को लेके, कि जो black white color को लेके रहता है, कि fair skin and dark skin को लेके. Elements of democracy. In a democratic government, there are certain key elements. कुछ key elements हैं. First है participation in making of democratic government. इसमें क्या होता है कि जो democracy है वो most important element है participation of the people का. जो participate होता है voting के लिए, election के लिए, choose करना representative को या representative की powers को form करने के लिए government जो बनाई जाती है. Government form remains power for a fixed period time के लिए. Our country this period is 5 years. 5 years होते हैं, ठीक है, हमारे यहाँ पे कि 5 साल तक कोई representative रहता है. After the end that period, election are held. दोबारा से election held होते हैं. अगर performance of the government has been satisfied रहती है तो वो दोबारा re-elect हो जाता है, वरना other representative इलेक्ट कर दिया जाता है. नेक्स्ट इज पार्टिसिपेटिंग इन रनिंग गवर्नमेंट. रनिंग गवर्नमेंट में पीपल इलेक्ट देयर रिप्रेजेंटेटिव फॉर अ पीरियड. 5 साल के लिए उसे इलेक्ट करते हैं, लेकिन डज नॉट मीन, इसका मतलब ये नहीं है कि इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव जो चाहे वो कर सकता है 5 साल में. एट टाइम इट इज़ नॉट पॉसिबल फॉर रिप्रेजेंटेटिव सिटिंग फार अवे टू गेट करेक्ट न्यूज़ अबाउट लोकल सिचुएशन. दिस हैपन ड्यू टू लोअर official of local government not doing their job properly. People have right to bring notice the government any shortcoming where government fails meet aspiration, and people also have the right to hold meeting. They have procession and demonstration. Withdrawal of increase in price of petrol, LPG example, high pressure, beer government. अगर ऐसा कुछ होता है कि वो लोग, मतलब जो गवर्नमेंट आई है वो अच्छे से वर्क नहीं कर रही है, एलपीजी पे रेट बढ़ा रही है, पेट्रोल्स पे रेट बढ़ा रही है और भी चीज़ें कर रही हैं, तो पीपल्स पे राइट है कि वो मीटिंग बना सके, ठीक है. वो एक नोटिस देते हैं किसे, गवर्नमेंट को, एनी शॉर्ट कमिंग में, कि जल्दी से ये जो चल रही है ये बिल्कुल सही नहीं है, इसे ख़त्म कर दिया जाए. फ्रीडम है, देयर इज़ नो डेमोक्रेसी विदाउट फ्रीडम. बिना फ्रीडम के डेमोक्रेसी होती ही नहीं है, तो इज़ वेल नोन सेइंग, से सही कहा गया है. जो फ्रीडम रेफर करती है कि जो स्पीच, एक्सप्रेशन, प्रैक्टिस जो भी है, हमें रिलीजन, हमें पूरा अधिकार है, फ्री, आज़ाद हैं हम. यहाँ पे फ्रीडम है कि हमें कौन सा रिलीजन चूज़ करना है, कौन सी जॉब करनी है, किसे वोट देना है, क्या बोलना है, क्या करना है, सब चीज़ का हमें फ्रीडम है. बट किसी भी लॉ को और कोई भी हार्म ना पहुँचे, लॉ को मानते हुए और किसी को नुकसान ना पहुंचाते हुए हम फ्रीडम का यूज़ कर सकते हैं. कन्फ्लिक्ट एंड देयर मैनेजमेंट. जब पीपल लिव टुगेदर, एक साथ रहते हैं, तो देयर इज़ पॉसिबिलिटी, मतभेद होने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा होती है स्टूडेंट. तो उसका मतलब है इफ अ कंट्री हैज़ बिलोंगिंग टू डिफरेंट कल्चर, अलग अलग कल्चर, रीजन, रेसेस से रहते हैं, तो उसमें मेजर पॉसिबिलिटी होती है कन्फ्लिक्ट की. जब पीपल्स के ओपिनियन डिफरेंट होते हैं, सेटल स्कोर्स इरिटेशनली हो जाते हैं. Violent means other members, their group join without thinking.
and create an atmosphere of fear. Okay. Next is, various conflict could be unequal distribution and availability of resources. जो basic cause होता है conflict का, वो another important cause है conflict का, the human tendency, greed, मतलब लालच करने लग जाती है कि people want to take more, इससे ज़्यादा उन्हें ज़रूरत है, इससे ज़्यादा उन्हें मिलना चाहिए, इस तरीके का उन्हें इनसे ज़्यादा right है, इस तरीके की चीज़ें आने लग जाती है. Religion discord को लेके sometimes conflict between people, one religion, एक religion से दूसरे religion में रखते हैं कि हमारा religion अच्छा है, हमारे religion में discrepant cause और discomfort तरीके का बताने लगते हैं, passing remarks देने शुरू कर देते हैं, ठीक है, उसमें फिर लड़ाई होनी शुरू हो जाती है कुछ. ओके, नेक्स्ट इज डिस्प्लेसमेंट ड्यू टू प्रोग्रेस. प्रोग्रेस की वजह से जो नीड होती है डेवलपमेंट रिक्वायर कंस्ट्रक्शन ऑफ डैम्स में, रोड्स में, इंडस्ट्रीज में, पावर्स में, प्रोजेक्ट में, तो क्या होता है, बिल्डिंग सच इंफ्रास्ट्रक्चर नीड कटिंग डाउन फॉरेस्ट, फॉरेस्ट को काटना पड़ता है एंड रिमूव फ्रॉम वेयर दे हैव बीन लिविंग अले, जहाँ वो इतने साल से रह रहे थे वो पेड़ उसे हमें काटने पड़ते हैं और शिफ्टिंग अवे पीपल, उधर से उन लोगों को हटाना पड़ता है, लोगों को भी हटाना पड़ता है. टेकिंग देयर लैंड कॉज मैनी प्रॉब्लम, कि उनकी जो लैंड है उससे बहुत सारी प्रॉब्लम आ रही है, तो उसे हमें डिपेंड करता है उस लैंड पे. ओके, एंड डेवलपमेंटल एक्टिविटी के लिए हमें न्यू लोकेशन पे जाना, उन्हें मूव करना पड़ता है, मेक न्यू हाउस, न्यू हाउसेस बनाने पड़ते हैं, न्यू जॉब्स बनानी करनी पड़ती है, बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस आ जाता है. स्टूडेंट्स, सब आपको पता ही है, जब हम कहीं घर चेंज करते हैं या हाउस, तो हमें कितनी सारी प्रॉब्लम्स आती हैं. ओके, इनइक्वालिटी की बात करें तो इनइक्वालिटी जो हमारे रिलीजन में या फिर कास्ट को लेके इनइक्वालिटी, जेंडर्स को लेके इनइक्वालिटी होती है, इसमें वो बताया गया है. गर्ल्स को लेके, स्टेटस को लेके इनइक्वालिटी रहती है. जस्टिस एंड इक्वालिटी अनादर की है ये एलिमेंट किसका, डेमोक्रेसी का. प्रोविजन ऑफ इक्वालिटी और जस्टिस फॉर इट्स ऑल काइंड. डेमोक्रेसी में जो इक्वली है, रिच और पुअर को इक्वली देखा जाता है. देयर विल बी रिलीजियस बिलीफ, रिलीजियस बिलीफ, कास्ट और रेस लैंग्वेज. प्रोविजन प्रोवाइड करता है इक्वालिटी और जस्टिस को. फॉर एग्ज़ाम्पल, इट बैन द प्रैक्टिस ऑफ अनटचेबिलिटी. अनटचेबिलिटी को उन्होंने बैन कर दिया है, विच वॉज सोशल इवेज, सोशल इविल है. अनटचेबल वर नॉट अलाउड टू अर्लियर मिक्स विथ अदर सेक्शन ऑफ द सोसाइटी. महात्मा गांधी, डॉक्टर अम्बेडकर फॉट फॉर इक्वल राइट, इक्वल राइट्स के लिए बहुत लड़े हैं. तो एज अ रिजल्ट गवर्नमेंट पुट बैन अनटचेबिलिटी, ठीक है, छूत का उन्होंने ख़त्म कर दिया. डिसाइड टू पनिश हु प्रैक्टिस, जो भी इसे करने की कोशिश करेगा उसे पनिशमेंट दी जाएगी. ओके, गर्ल्स ऑफन ट्रीटेड एज सेकेंड क्लास, सेकेंड क्लास की तरह गर्ल्स को ट्रीट किया जाता है, फीमेल को फॉर्ट यूज़ किया जाता है. ओके, बर्थ गर्ल चाइल्ड का अनवेलकम माना जाता है कहीं कहीं अभी भी. स्टूडेंट्स, लेवल ऑफ कॉन्फ्लिक्ट, जो कॉन्फ्लिक्ट है मे बी लोकल और इवन इवन या स्टेट लेवल पे होता है, बिटवीन द स्टेट और रीजन. जो गवर्नमेंट है उनकी ड्यूटी होती है कि मैनेज करना, कंट्रोल करना लेवल ऑफ कॉन्फ्लिक्ट को, क्योंकि जो पार्ट है गवर्नमेंट ड्यूटी का वो गिव कर किसी क्या होता है, एवरी सिटीजन के लिए कंट्री में बराबर है, सिक्योर करना होता है हमें हर एक को. जब हम पीपल कंट्री में इक्वल पार्टिसिपेट करेंगे, ठीक है, रनिंग द डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट एट द सेम टाइम, इट्स अवर ड्यूटी टू एंश्योर दैट ऑल रूल मेड बाय द गवर्नमेंट फॉलोड एज रिस्पॉन्सिबल सिटीजन. आई होप यू ऑल आर अंडरस्टैंड. Read this chapter again and again. Thank you.